सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने यहां तक कह दिया कि इलेक्शन कमिश्नर सो रहे थे इलेक्शन वाले दिन, आरटीएस सिस्टम नाकाम हो गया था। जी आदिल, बिल्कुल। देखिए, वो मैंने देखा, वो बयान भी देखा और दीगर भी बातें सुनी है, मगर इन तमाम बातों के बावजूद अब आगे बढ़ने का वक्त है। बिल्कुल। एक इलेक्शन हो चुका, उसके नताइज आ गए, एक मैंडेट मिल गया पीटीआई को। अब मुल्क को आगे बढ़ना है, जमहूरियत की गाड़ी जो है उसने आगे रवां दवां होना है। इसलिए ये जो बेजाब्तगियां, कोताहियां, जो भी कुछ हुआ, इसके लिए बाकायदा फोरम्स मौजूद हैं, ट्राइब्यूनल्स मौजूद हैं, इलेक्शन कमीशन जो है वो खुद मौजूद है, अदालतें मौजूद हैं, उसमें जाया जाए और साथ साथ जो भी मसाइल आए उनका हल निकलता जाएगा। लेकिन इंतकाल इक़्तिदार, जैसे कि फवाद चौधरी साहब ने कहा, वो जरूरी है, क्योंकि अब जो है ये तीसरी गवर्नमेंट है 10 साल में, इसका वक्त आ गया है कि इसको पावर ट्रांसफर की जाए। और देखिए, पाकिस्तान में तारीख रही है, इलेक्शन जो भी हारते हैं वो धांधली का इल्जाम लगाते हैं, कोई नई बात नहीं है। वैसे पिछले 2013 में भी हमने यही देखा, अब भी यही हो रहा है। तो हमें आगे बढ़ना है, क्योंकि ये हम एक यूं समझिए कि हम एक नौजायदा जमहूरियत हैं और ये 5-10 इलेक्शन होंगे, इदारे मुस्तहकम होंगे, स्टेबल होंगे, तो फिर ये मसाइल भी कम हो जाएंगे, बल्कि खत्म हो जाएंगे, जैसे और ममालिक में होता है। इसलिए इन चीजों को मेरे ख्याल से मीडिया को भी बहुत ज्यादा नहीं उछालना चाहिए। अच्छा, चले रज़ी रूमी साहब, इसी